अस्सलाम वालेकुम। जी, तो आज का जो हमारे पास टाइपिंग टेस्ट का पैराग्राफ है वो है जी पीपीएससी सेंटर पर जो पैराग्राफ इस्तेमाल हुआ है टाइपिंग टेस्ट के दौरान वो वाला। कल इस पर मैंने एक वीडियो बनाई थी, वो था पीपीएससी का पैरा जो यूईटी में इस्तेमाल हुआ था। ये वो पैरा है जो 11 तारीख को इस्तेमाल हुआ है पीपीएससी सेंटर पर। अब यहाँ पर हम 3 चीज़ें सीखते हैं, मेन चीज़ें। सबसे पहले हम ये देखते होते हैं कि क्या जो इनमें से कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो कन्फ्यूजिंग वर्ड हैं, जो हमें वहाँ पर मसला कर सकते हैं। तो वो कौन सा वर्ड हम आइडेंटिफ़ाई करते हैं कि हाँ, एक पैरा पढ़ें और उसमें से आइडेंटिफ़ाई करें कि कौन सा वर्ड मुश्किल है और उसको कैसे टैकल करना है। नंबर 2 पर हम ये देखेंगे कि ऐसे कौन से वर्ड्स हैं जिनको स्किप किया जा सकता है। मतलब ऐसे कौन से वर्ड जो काबिले मतलब जिनको छोड़ा जा सकता है। ऐसे वर्ड्स जिनको छोड़ना, वहाँ पे स्किप करना हमारे लिए बेहतर है, बजाए कि हम लिखने में अपना टाइम ज़ाया करें। दूसरी बात ये है कि हम देखेंगे कौन से ऐसे वर्ड हैं जिनके स्पेलिंग ज़्यादा हैं, जो कन्फ्यूज़न क्रिएट कर रहे हैं, तो हम उनको छोड़कर तो हम डायरेक्ट अगला वर्ड पे चले जाएँ, ताकि हम उसको स्किप करें, अपना टाइम सेव कर सकें। और नंबर 3 पर हम पूरा पैरा पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि क्या ये पैरा कंपैरेटिवली ईज़ी है, डिफ़िकल्ट है या फिर बहुत मुश्किल है। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी दबा लें और लाइक भी कर दें, ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं आप तक टाइमली पहुँच सके। और आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है, क्या ये पैरा आपको आसान लगा है, मुश्किल लगा है या कितना मुश्किल लगा है? और जो-जो वर्ड्स आपको मुश्किल लगे, जो लगे कि वाक़ई ये कन्फ्यूजन वाले हैं, तो आप उनको कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। जी, तो आइए नया पैरा शुरू करते हैं। जी, तो ये हमारे पास वो पैराग्राफ है जो पीपीएससी सेंटर पर यूज़ हुआ है। अब इसमें मैं आपको 2 चीज़ें और बता दूँ। ये जो पैरा मैं आपके सामने लेके आया हूँ, ये एग्ज़ैक्ट पैरा वही है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें कस्टमाइज़ की थी पीपीएससी सेंटर पर। मतलब ये पैरा वही है, इसके अंदर उन्होंने खुद से कुछ चीज़ें ऐड की हुई थी। अब ये पैरा पढ़ने से आपको ये समझ आ जाएगी कि हाँ, अगर मेरा इस पैरे के ऊपर टाइपिंग स्पीड फ़र्ज़ करें जी 50 आ जाएगी, तो कुछ चीज़ें अगर ऐड हो भी जाएँ तो मेरा कितनी आ जाएगी, मेरी 45 आ जाएगी टाइपिंग स्पीड। तो इसीलिए ये वो पैराग्राफ है जो पीपीएस सेंटर में आया है, लेकिन इसके अंदर उन्होंने कुछ चीज़ें ऐड खुद से भी की हुई थी, ब्रैकेट्स और इस तरह के ऑल दैट, ताकि एक पैरे को कंपैरेटिवली थोड़ा-सा मुश्किल बनाया जा सके। तो हम पहले इस पैरे को पढ़ लेते हैं ताकि हमें एक आइडिया हो जाए, और इसको मैं इंशाल्लाह लिंक डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूँगा। और इसका लिंक मैं आपको ऐसे करूँगा कि मैं इसका पिन कर दूँगा डिस्क्रिप्शन में, और उसके साथ-साथ मेरा व्हाट्सएप ग्रुप है, आप उसको जॉइन कर सकते हैं इस पैराग्राफ को लेने के लिए भी। जी, तो आइए पहले पैराग्राफ पढ़ते हैं और हम देखते हैं कि पैराग्राफ कैसे है। जी, तो सबसे पहले हमारे पास वो वर्ड यूज़ करता है इस्लामाबाद। इस्लामाबाद सारा कैपिटल है, आगे कॉलन है, तो आपने इसको ध्यान में रखना है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हैज़ सेड रेमिटेंसेस फ्रॉम ओवरसीज़ पाकिस्तानी रीच्ड 2768 मिलियन इन जुलाई दिस ईयर, व्हिच इज़ हाईएस्ट एवर अमाउंट इन 1 मंथ इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान। तो इमरान खान साहब ने कहा है कि ये जो रेमिटेंसेस इकट्ठे हुए हैं, ये एक महीने के अंदर 27,068 मिलियन डॉलर्स। तो ये एक महीने में सबसे ज़्यादा है। हमें तर्जमा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें समझने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ ये देखना है कि वर्ड्स कैसे मुश्किल हैं, इसलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। शेयरिंग अ गुड न्यूज़ अबाउट पाकिस्तान इकोनॉमी इन अ ट्वीट ऑन मंडे ही सेड दिस इज़ 12.2% increase over the month of June this year and 36.5% increase over July last year। तो इसमें भी कोई ऐसा वर्ड मुश्किल नहीं है जो स्किप किया जा सके, बड़े आसान आसान से वर्ड हैं और ये आपने सारे के सारे लिखने हैं। इसमें जो नई चीज़ें यूज़ हुई हैं वो ये हैं कि कॉलन है, इस्लामाबाद पूरे का पूरा कैपिटल है, उसके बाद डॉलर का साइन है, और इसने आपको और जो 2768 ये नंबर्स हैं, तो आपने इनको गौर करना, इनकी प्रैक्टिस करनी है। More good news for Pakistan economy, for Pak economy. Remittances from overseas Pakistani reached 27 million dollars in July 2020, highest ever amount in 1 month in the history of Pakistan. This year, this is 12.2% increase over June 2020 and 36.5% increase over July 2019, he tweeted। इसमें भी कोई ऐसा मुश्किल वर्ड नहीं है जो कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहा हो, जो परेशानी क्रिएट कर रहा हो, तो आपने इसमें भी सारे लफ्ज़ लिखने हैं। बस अलबत्ता इसमें ये है कि इसमें ज़्यादा यूज़ हुए हैं नंबर्स, और परसेंटेज का साइन आ गया है इसमें, उसके बाद कोटेशन मार्क आ गई है, तो आपने चीज़ों को ध्यान में रखना है। लास्ट वीक पीएम इमरान had appreciated overseas Pakistani workers for sending more remittances through banking channel। तो इसमें भी कोई ऐसा वर्ड नहीं इस लाइन में भी। रेमिटेंसेज फॉर द बेस्ट फिजिकल ईयर केम इन मच हायर एट 9.7% एनुअल ग्रोथ एंड टोटल
$21.8 billion for the year, the Prime Minister said in a tweet. तो ये भी सही है, इसमें कोई इतना मुश्किल वर्ड नहीं है. The Prime Minister had thanked overseas workers for the remittances which he said were much higher than the previous year when they grow only 2.9%. तो इसमें भी कोई, इस लाइन में भी कोई इतना बड़ा मुश्किल या कन्फ्यूजन वाला वर्ड नहीं है. According to the State Bank of Pakistan, overseas Pakistani remitted 21,841.50 million during fiscal year 2018-19, showing a growth of 9.68% compared with 19,913.55 million during the same period in the previous year. तो इसमें सिर्फ और सिर्फ परेशानी वाली बात यह है कि जो नंबर्स इस्तेमाल हुए हैं, नंबर लिखना बाज़ मुश्किल हो जाता है एज़ कम्पेयर टू जो हम ABC लिख रहे होते हैं. तो इसमें ये नंबर थोड़ा सा कन्फ्यूजन है. देखिए, एक तीन अढ़ाई लाइनों के अंदर तकरीबन 4 दफ़ा नंबर्स यूज़ हुए हैं और उसके 4 दफ़ा नंबर के साथ साथ डॉलर का साइन भी यूज़ हुआ है, कॉमा है, फिर डॉट है. तो ये चीज़ों को आपने मद्देनज़र रखना है. ये फिस्कल ईयर का मतलब आपको बता दूँ, फिस्कल ईयर का मतलब होता है कि एक माली साल. फिस्कल ईयर मतलब सन 2018 से लेकर सन 2019 तक जो माली साल था उसकी बात कर रहा है. Remittances received from Malaysia, Norway, Switzerland, Australia, Canada, Japan, and other countries during June 2019 had amounted to 198.81 million together dollar as against 199.47 million received in June 2018. तो वो कह रहे सन 19 में जो मिले डॉलर्स वो तकरीबन सेम ही है, इनमें कोई ना डिफरेंस नहीं है. Meanwhile, Prime Minister Imran Khan has said that provision of every possible facility to overseas Pakistani regarding remittances is top priority of the government. इसमें भी कोई इतना परेशानी वाली बात नहीं है, कोई ऐसा वर्ड नहीं आया. Chairing a meeting about increase in remittances and foreign exchange reserves here on Monday, the Prime Minister expressed satisfaction over significant increase in remittances sent by overseas Pakistani during last month. तो ये भी, इसमें भी कोई इतना मुश्किल वर्ड नहीं है. रेमिटेंसेस बड़ा वर्ड है, थोड़ा सा सेटिस्फेक्शन नया वर्ड है, तो आप इनको भी आसानी के साथ लिख सकते हैं. इसमें कोई इतना मुश्किल नहीं. आप ना वर्ड को अपने माइंड में ब्रेक किया करें. सेटिस्फेक्शन है तो SATIS, FACTION, सेटिस्फेक्शन. तो इस तरह आप ब्रेक करके टाइपिंग के अंदर दौरान जल्दी से लिख सकते हैं. उसके बाद जी, प्राइम मिनिस्टर सेड overseas Pakistani are an important asset of the country and the nation. He directed the Ministry of Finance, FBR, and Governor State Bank of Pakistan to recommend more measures to increase the remittances and foreign exchange reserves of the country and encourage the Pakistani abroad and within the country to take active part in stability of the country economy. तो इसके अंदर जी हमारे पास जो एक मुश्किल वर्ड जिसे आप कह सकते हैं रेमिटेंसेस ही है, मुश्किल भी नहीं है, ये कदर आसान है जिसको हम पहले कर चुके हैं. और एक इसमें और कोई नया वर्ड भी नहीं है जो आपको परेशान करे, जिसको आप छोड़ें. ये सारे 4-4, 5-5 अच्छे अच्छे स्पेलिंग वाले वर्ड हैं, आप इनको आसानी के साथ लिख सकते हैं. Meanwhile, Prime Minister Imran Khan has said that the power sector is affecting the economic growth of the country and immediate overhauling and reform process is essential to less existing burden on the consumers. तो इसमें ये ओवरहॉलिंग एक न्यू वर्ड है, तो ये इतना मुश्किल नहीं है. इस पर आप OVER ओवर HAULING लिखेंगे ना, ओवरहॉलिंग, तो आप इसको आसानी से लिख सकते हैं, लिखेंगे. और मैं एक चीज़ आपको बार बार रेकमेंड ये कर रहा हूँ, जब आप कोई वर्ड लिख रहे हो तो आप उससे अगला वर्ड माइंड में ज़रूर रखिएगा ताकि आप उसको एनालाइज करके आप आसानी के साथ उसको जल्दी से लिख सकें. जैसे आप इमीडिएट लिख रहे होंगे तो आप उसके बाद आपका नज़र अगले वर्ड पर भी होनी चाहिए कि अगला वर्ड कौन सा आने वाला है या अगला वर्ड कौन सा है जिसको मैं देख के लिखूँ. तो जिसके बाद है जी, चेयरिंग अ मीटिंग ऑन पावर सेक्टर रिफॉर्म्स हेयर ऑन मंडे, द प्राइम मिनिस्टर डायरेक्टेड अर्ली इम्प्लीमेंटेशन ऑफ रीस्ट्रक्चरिंग रोड मैप ऑलरेडी अप्रूव्ड. अब ये देखा ना, इम्प्लीमेंटेशन, अगर आपकी स्पीड सही है, अगर आप वहाँ पर देखें कि अभी मेरा थोड़ा सा अच्छी चल रही है, तो फिर तो आप लिख लें. अगर आपको ऐसा लगता है ना कि मेरी स्पीड थोड़ी कम है, तो फिर ये इम्प्लीमेंटेशन, इतने बड़े वर्ड आप इसको स्किप कर सकते हैं. इसकी स्पेलिंग देखें, 3, 6, 9 और तकरीबन 13 स्पेलिंग है. तो इसके बजाय आप तो कोई 3-4 वर्ड वाला अगला जो है, वे देखें, ऑफ है, दी है, तो आप इसको आगे लेके आप इसको स्किप कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं. रीस्ट्रक्चरिंग ये थोड़ा कन्फ्यूजिंग है, आप इसको भी स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं जी. तो उसके बाद हमारे पास द प्राइम मिनिस्टर आल्सो एडवाइज द मिनिस्टर ऑफ पावर टू अपराइज द public of the major milestone achieved in negotiation with
IPPs and its potential benefits for the consumer, including domestic and commercial consumer. तो इन ढाई लाइनों में भी कोई ऐसा मुश्किल या कन्फ्यूजिंग वर्ड नहीं है। हाँ, अलबत्ता नेगोशिएशंस ये थोड़ी सी कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकता है, तो आप इसके लिए अगर आप तैयार हैं, अगर आपको पता है कि यार मैं लिख लूँगा, स्पेलिंग आपके माइंड में है तो लिख लें, अदरवाइज़ इन लिखने के बाद विद लिखें और इसको स्किप करके उड़ा दें ताकि आप अपना टाइम बचा सकें। इमरान खान अप्रिशिएटेड द प्रोग्रेस इन म्यूचुअली अग्रीड चेंजेस टू द IPP's contract, stating the rationalization of cost will help in reducing circular debt. इसमें देखें ये रैशनलाइजेशन, ये एक लंबा वर्ड आया है, इसके स्पेलिंग ज़्यादा हैं, आप इसको स्किप कर दें। अभी तक जो हमारे पास स्किप करने वाले वर्ड हो गए हैं वो 3 टोटल वर्ड हो गए जिसको हम स्किप कर सकते हैं। Issues related to the power sector, the proposed roadmap of reforming and restructuring of the sector, and other related issues including the issues of circular debt and negotiation with IPPs came under discussion. तो इसमें भी कोई ऐसा वर्ड नहीं है जो छोड़ा जा सके, जो स्किपेबल हो। हाँ, रीस्ट्रक्चरिंग एक वर्ड है जिसको आप स्किप कर दें, बेहतर है, ये कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहा है। तो अभी तक हमारे पास 4 वर्ड ऐसे आ गए जो स्किप किए जा सकते हैं। अगर आप खुद आपको यकीन है आप लिख सकेंगे तो लिख लें। अगर आपको लगता है कि टाइम ज़ाया होगा तो स्किप करने के लिए आपको ये 4 वर्ड ऐसे हैं जो आप स्किप कर सकते हैं। इस तरह के वर्ड आएँ तो Minister for Planning, Development and Special Initiative Asad Umar, Special Assistant to PM on Power Division Shahzad Qasim, Special Assistant to Prime Minister SAPM on Petroleum Nadeem Babar and other were present in the meeting. तो इसमें ये सारे नाम हैं, इनमें कोई ऐसा वर्ड नहीं है जो मुश्किल हो, तो आप इनको भी आसानी के साथ लिख लेंगे। डेवलपमेंट हाल बताए, छोटा सा वर्ड है, थोड़ा सा मतलब नया है इसमें, तो आप इसको भी अगर स्किप करना चाहें तो कर लें, अदरवाइज ये स्किप करने के काबिल नहीं, इसको लिखा जा सकता है आसानी के साथ। Meanwhile, Prime Minister Imran Khan has said that the main line 1 ML1 project will not only modernize and strengthen Pakistan Railway but will also create thousands of jobs for skilled people and give a boost to industrialization in the country. तो अब ये देखें, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है ना, ये वर्ड स्किप किया जा सकता है क्योंकि इसकी स्पेलिंग ज़्यादा है, तो टाइम बचाना वहाँ पर हमारा मकसद होगा, तो यहाँ पर इसको स्किप किया जा सकता है। तो अब तक टोटल 5 वर्ड हो गए जो हमने स्किप किए हैं। Chairing a meeting about ML1 here on Monday, the Prime Minister said that it is the key project of China-Pakistan economic corridor. तो इसमें भी कोई इतना बड़ा मुश्किल वर्ड नहीं है। उसके बाद जी हमारे पास द प्राइम मिनिस्टर सेड द PML1 प्रोजेक्ट विल प्रोवाइड बेटर travel and freight facilities to the people of the country and will open up a new chapter of socio-economic development. He said the ML1 will significantly reduce cost of doing business, which will facilitate the business community. तो इसमें हमारे पास जी सोशो इकोनॉमिक, ये एक वर्ड है जिसकी स्पेलिंग ज़्यादा, जिसको स्किप किया जा सकता है। और उसके बाद जी सिग्निफिकेंटली, ये आप आसानी के साथ लिख सकते हैं, तो अपने सोशो इकोनॉमी को आप स्किप कर सकते हैं। तो अभी तक हमारे पास 6 वैसे वर्ड आ गए जो स्किप किए जा सकते हैं। He said welfare of the people and development of the country is his government top priority. While setting up priorities for development projects, he said the project will also foster industrial growth, facilitate businesses and bring in social and economic development. तो ये भी आसानी से सारे लिखे जा सकते हैं। द प्राइम मिनिस्टर was briefed about the progress made so far on the ML1 timeline set for its completion and benefits the project will yield. Minister for Railway Sheikh Rashid Ahmed, Minister for Planning Asad Umar, Advisor on Finance Abdul Hafiz Sheikh and Chairman CPEC Authority Lieutenant General retired Asam Salim Bajwa attend the meeting. तो इसमें कोई ऐसा वर्ड नहीं है जो स्किप किया जा सके जो लंबा हो, तो आप इन सबको लिख सकते हैं आसानी के साथ। फिर जी ऑन अगस्त 5 द एग्जीक्यूटिव कमेटी ऑफ द नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल EC हैड अप्रूव्ड द प्रोजेक्ट ऑफ पाकिस्तान रेलवे फॉर अपग्रेडेशन ऑफ एग्जिस्टिंग मेन लाइन 1 ML1 एंड एस्टेब्लिशमेंट ऑफ ड्राई पोर्ट नियर हवेलियाँ। तो ये जो एस्टेब्लिशमेंट वर्ड है जो एक नया है, जो मतलब नया तो नहीं आप कह सकते, इसको ऐसा कह सकते हैं कि इसके स्पेलिंग ज़्यादा हैं, तो आप इसको स्किप करना चाहें तो कर दें, अदरवाइज ये लिखा जा सकता है आसानी के साथ। द प्रोजेक्ट वॉज अप्रूव्ड एट द रैशनलाइज्ड कॉस्ट ऑफ 6806, जैसे कह रहे हैं 6806.783 million ऑन अ कॉस्ट शेयरिंग बेसिस बिटवीन द गवर्नमेंट ऑफ चाइना एंड पाकिस्तान। जी तो ये था हमारे पास आज का पैरा, जिसके अंदर हमने देखा कि कौन कौन से वर्ड ऐसे हैं जो स्किप किए जा सकते हैं। तो 6 ऐसे वर्ड हमें मिले जो स्किप किए जा सकते हैं, जो कन्फ्यूजन क्रिएट कर रहे थे या फिर जो हमारा टाइम ज़ाया करने का बायस बन सकते थे। अब हमारे फाइनल हम रिव्यू की तरफ आते हैं कि क्या जी पैरा मुश्किल था या आसान था। तो मेरे लिहाज से ये पैरा आसान था।
इसको कह लें अगर 0 से लेके 100 के दरमियान हम इसको रेट करें तो ये 55% तक मुश्किल था, बस बाकी ज़्यादा इतना मुश्किल नहीं था। ये एक नॉर्मल एवरेज पैरा था जिसको आप आसानी से क्रैक कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अलबत्ता इसमें एक और मसला है कि ये पैरा वो है, इसके अंदर कस्टमाइज़ चीज़ें हुई हैं, तो कस्टमाइज़ करने के बाद ये पैरा थोड़ा-सा टफ़ हो सकता था और बल्कि हुआ होगा। इसी पैरे के अंदर मेरा एक दोस्त बता रहा था कि सर मेरी टाइपिंग स्पीड घर में 70 है और वहाँ पर मेरी 41 निकली, मेरे हाथ काँप रहे थे, पाँव काँप रहे थे, शिवर कर रहा था मैं। तो इस वजह से, क्योंकि उन्होंने पैरे को कस्टमाइज़ किया हुआ था और वो खुद वैसे भी प्रेशराइज़ था। तो जी, ये थी हमारी आज की वीडियो। दुआ में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्टे ट्यून्ड। अल्लाह हाफ़िज़।